से लोग बहुत ही अच्छे होंगे। आज के लिए हम बात करने वाले हैं आईफोन लो साउंड प्रॉब्लम के बारे में। सो गाइस, अगर आपने भी अपनी आईफोन की जो वॉल्यूम है एकदम फुल कर रखी है, लेकिन हो क्या रहा है कि आपका जो साउंड है यहाँ पे अभी भी लो आ रहा है। सो आज के लिए हम जानने वाले किस तरीके से आप इस प्रॉब्लम को सोल्व कर सकते हो। बस आपको इस वीडियो को एंड तक देखना होगा, और अगर आपको वीडियो पसंद है वीडियो जो लाइक कर देना, चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलना। तो बिना किसी देर को शुरू कर लेते हैं। गाइस, सबसे पहले हम शुरू करते हैं हमारे बेसिक सॉल्यूशन से, ठीक है। अब बेसिक सॉल्यूशन में आपको सबसे पहले तो क्या करना होगा, अगर आप लोगों ने साइलेंट मोड को ऑन करके तो उसको बंद कर देना होगा, ठीक है। आप जिस साइलेंट मोड को बंद करोगे, आप देखिएगा आपका साउंड नॉर्मल हो जाएगा। अगला काम गाइस आपको ये करना होगा, आपको अपना कंट्रोल सेंटर ओपन करना है। यहाँ पे गाइस अगर आप लोगों ने जो डू नॉट डिस्टर्ब होता है DND अगर आपने लगा रखे तो आपको उसे बंद कर देना होगा, ठीक है। ये काम करने के बाद आपको एक और काम ये करना है, अगर आपका ब्लूटूथ ऑन है तो आपको ब्लूटूथ भी बंद कर देना होगा, ठीक है गाइस। ये काम करने से भी आपकी जो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अब गाइस ये काम करने से आपको चेक करना आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं है। अगर अभी भी नहीं होती तो यहाँ पे आपको अगला सोल्यूशन ट्राई करना, कि जो आईफोन की सेटिंग्स होती है ओपन करनी है। ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे नीचे आना होगा। नीचे आने के बाद आपको एक सेटिंग मिलती है साउंड एंड हैप्टिक्स, आपको यहाँ पे क्लिक कर देना होगा। यहाँ पे क्लिक करने के आपको एक सेटिंग मिलती है चेंज विद बटन्स, आपको यहाँ पे लगातार 5 से 7 बार क्लिक करना होगा, ठीक है। यहाँ पे लगातार आपको इसे बंद चालू करना होगा 5 से 7 बार, ठीक है। ये करने के बाद गैस ऊपर आपको यहाँ पे बार मिल रहा है, ठीक है। यहाँ पे वॉल्यूम का आपको इसे भी गैस यहाँ पे बढ़ा देना होगा, ठीक है। आपको कम जरी से कर देना होगा यहाँ से। ये काम करने के बाद आपको नीचे आना होगा। नीचे आने के बाद आपको मिलेगा रिड्यूस लाउड साउंड्स। अगर आपका गाइस ये ऑन है तो आपको इसे बंद कर देना होगा। ये करने से अगर आपका कोई यहाँ पे ज़रा आप तेज़ म्यूजिक प्ले कर रहे हो, ठीक है, कुछ यहाँ पे ऑडियो प्ले कर रहे हो तो यहाँ पे वो नहीं चलेगा, ठीक है। अपने अभी वॉल्यूम कम हो जाएगी तो आपको इसे बंद करना होगा। ऊपर आपको मिलता है वॉल्यूम लिमिट, आपको यहाँ पे आना होगा। यहाँ पे आने के बाद यहाँ पे कई लोग यहाँ पे लिमिट लगा देते हैं, फिर अपने आप लिमिट लग जाती है। यहाँ पे गाइस कुछ इस तरह से यहाँ पे लिमिट होती है वॉल्यूम की, ठीक है। मतलब जितनी आपने लिमिट सेट कर दी उससे ऊपर आपकी वॉल्यूम नहीं जाएगी, ठीक है। तो यहाँ से गाइस आपको इसे बंद कर देना होगा, ठीक है गाइस। ये करने के बाद आपकी जो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर अभी भी सोल्व ना हो तो यहाँ पे गाइस आपको एक काम करना होगा, आपका जो यहाँ पे केस है, जो यहाँ पे अपना आईफोन का जो कवर वगैरह लगा रखा है आपने, उसे आपको एक बार हटाना होगा। हटाने के बाद आपको चेक करना आपकी ऑडियो में फ़र्क है नहीं है। अगर अभी भी आपकी ऑडियो में फ़र्क अगर यहाँ पे आ जाता है, अगर आपको यहाँ पे साउंड अब लाउड आ रहा है, इसका मतलब है कि आपके केस में दिक्कत है, वो कहीं ना कहीं आपके जो स्पीकर है उसे कवर कर रहा है, ठीक है। तो आपको अपना केस को बदलना पड़ेगा, फिर हटाना होगा, ठीक है। साथ में जो आपका यहाँ पे स्पीकर्स होते हैं गाइस, उन्हें आपको जेंटल क्लीन करना होगा, ठीक है। यानी कि आपको उन्हें ध्यान से क्लीन करना होगा, नहीं तो गाइस वो फट जाएंगे तो यहाँ पे आपकी ऑडियो जो खराब हो जाएगी। इसलिए आपको चाहे तो आप किसी दुकान पे जाकर करवा सकते हो, या फिर खुद से ही अपने किसी नॉर्मल ब्रश से, सॉफ्ट ब्रश से इसे जो क्लीन कर सकते हो, ठीक है। आपका जो यहाँ पे चार्जिंग पोर्ट होता है इसे भी क्लीन करने, साथ में आपको स्पीकर भी वगैरह भी ये से क्लीन करना होगा, ठीक है। इस आपको ये काम कर देना होगा। ये काम करने के बाद अगर आपकी प्रॉब्लम अभी भी सोल्व ना हो तो यहाँ से आपको एक काम करना है, बैक आना होगा। बैक आने के बाद आपको अपने आईफोन को फोर्स रिस्टार्ट करना होगा। कैसे करना है ना, आपको वॉल्यूम अप बटन दबाना है, वॉल्यूम डाउन बटन दबाना है एक बार। देन आप क्या करना होगा, आपको अपना जो पावर बटन है दबा के रखना होगा, ठीक है। जब तक गाइस आपकी स्क्रीन अपने आप ही बंद नहीं हो जाती, ठीक है। ये करने से आपका जो आईफोन है फोर्स रिस्टार्ट हो जाएगा और आपकी जो प्रॉब्लम है वो भी सोल्व हो जाएगी। अगर अभी भी सोल्व नहीं हो रही तो गाइस यहाँ से आपको एक और काम करना है, आपको अपने आईफोन की सेटिंग्स में आना होगा। सेटिंग्स में आने के बाद आपको यहाँ पे जनरल पे आना होगा। जनरल पे आने के यहाँ पे सॉफ्टवेयर अपडेट पे आना होगा। सॉफ्टवेयर अपडेट पे आने के बाद गाइस यहाँ पे आपको चेक करना आपके आईफोन में अपडेट तो नहीं आ रखा है। अगर आपके आईफोन में अपडेट आ रहा है तो आपको अपडेट कर लेना होगा, ठीक है। अपडेट करने से भी आपकी जो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अब यहाँ पे एक और काम आपको ये करना होगा गाइस, अगर अभी सॉल्व नहीं हो रही तो यहाँ पे और कुछ सोल्यूशन है जो कि मैं आपको बता देता हूँ। आपको यहाँ से बैक आना है। नीचे आपको सेटिंग मिलती है एक्सेसिबिलिटी, आपको यहाँ पे क्लिक कर देना होगा। यहाँ पे क्लिक करने के बाद नीचे आना होगा। नीचे आने के बाद आपको यहाँ पे मिलता है ऑडियो एंड विजुअल, आपको यहाँ पे आ जाना होगा। जैसे आप लोग यहाँ पे आओगे, आपको यहाँ पे नीचे आना होगा। नीचे आपको मिल रहा है यहाँ पे बैलेंस, ठीक है, ऑडियो बैलेंस। यहाँ पे अगर आपने इसे लेफ्ट कर रखा है या फिर राइट कर रखा है, आपको इसे हटा के बिल्कुल बीच में लाना होगा, ठीक है। 0.00 आपको इसे कर देना होगा। ये काम करने के बाद गाइस आपको यहाँ सिंपल सा बैक आना होगा। यहाँ से जैसे आप लोग बैक आओगे, आपको चेक करना आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुई है। अगर बाई चांस अभी भी नहीं हो रही सो एंड में गाइस आपको एक काम करना पड़ेगा। आपको यहाँ पे जनरल पे आना होगा। जनरल पे आने के बाद आपको यहाँ पे नीचे आना होगा, बिल्कुल नीचे। यहाँ पे आपको मिल जाएगा ट्रांसफर रीसेट आईफोन, आपको यहाँ पे आना है। देन नीचे मिलता है रीसेट। रीसेट पे आने के बाद यहाँ से रीसेट ऑल सेटिंग कर देना होगा। एंड में गाइस यही ऑप्शन बचता है, आपको रीसेट ऑल सेटिंग कर देना होगा और आप लोग देखिएगा आपकी जो प्रॉब्लम है 110% सॉल्व हो जाएगी। अगर अभी भी नहीं हो रही तो इसका मतलब है गाइस आपके आईफोन में जो हार्डवेयर प्रॉब्लम है, ठीक है। अगर जो सॉफ्टवेयर प्रॉब्लम होती है तो यहाँ पे जो मैंने आपको सोल्यूशन बताया उनसे फिक्स हो जाएगी, लेकिन अगर हार्डवेयर प्रॉब्लम होगी तो वो फिक्स नहीं हो पाएगी, ठीक है। वो आपको सर्विस सेंटर पर जाकर ठीक कराना पड़ेगा। हो सकता है कि आपके स्पीकर में कुछ यहाँ पे खराबी आ गई हो, ठीक है, तो वो यहाँ पे आपको चेंज कराना पड़ेगा, या फिर ऐसे क्लीन हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे बस यही इसके कुछ सोल्यूशन थे। आपको कैसे कमेंट जो बता रहे हैं, सो मिलते हैं किसी वीडियो में।